एक छोटे से गांव में गोलू नाम का लड़का था जो खुद को टेक्निकल एक्सपर्ट समझता था। एक दिन उसने पूरे गांव को इम्प्रेस करने के लिए कहा, मैं एआई से बात करके बरसात रुकवा सकता हूँ। गांव वाले इकट्ठे हो गए। गोलू ने मोबाइल उठाया और बोला, एआई बारिश बंद करो। तभी मोबाइल का स्पीकर बोला, लो बैटरी शटिंग डाउन। गांव वाले बोले, वाह गोलू, बारिश तो नहीं रुकी पर तू जरूर रुक गया। सब हंसते हंसते लोटपोट हो गए और गोलू बोला, नेक्स्ट टाइम पावर बैंक साथ लाऊं।